अस्सलाम वालेकुम मेरी वाईटी फैमिली, क्या हाल है आप सबके। जी आज मैं जो आपके साथ रेसिपी शेयर करने लगी हूँ ये है खांसी का इलाज। तो ये खांसी का घरेलू एक टोटका है जो हमारे बड़े जो हैं वो हमारे साथ शेयर करते रहे। तो मैं चाह रही थी कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। ये हम लोगों ने लेना है पानी 1 कप, और इसके अंदर अभी मैं डालूँगी चीनी 1 कप। साथ मैंने इलायची जो है उसको मैंने कर दिया है, साथ 2-3 इलायचियाँ जो हैं वो मैंने खोल के उसको साथ शामिल कर दिया है। अब मैं इसको चूल्हे पे रखूँगी और इसको इतनी देर पकाऊँगी जितनी देर इसका जो है शीरा जो है वो अच्छे से तैयार हो जाए। अब ये देखिए, ये इतना इसका गाढ़ा जो आस्ता आस्ता मैंने लाइट सी मैंने आँच पे मैंने इसको पकाते पकाते ये इसका मिक्सचर सा तैयार हो गया। इसको अब मैंने क्या करना है कि एक परात को लेना है, उसको मैंने ग्रीस आउट करना है और उसके अंदर इसको डाल देना है और ये फिर आस्ता आस्ता ठंडा होगा। बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है और फिर मैं इसको छोटी छोटी टुकड़ियों में तोड़ लूँगी और फिर रख दूँगी। और जिसको खांसी लगेगी वो मुंह में डालेगा और आस्ता आस्ता चूसता रहेगा और फिर खांसी इंशाल्लाह किसी सिरप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए कितना अच्छा इसका जो है थिकनेस सी आ रही है और ये सिर्फ 3 मिनट 4 मिनट के अंदर इसने ठंडा हो जाना। और फिर मैंने इसको छोटे छोटे पीस में है, आसानी के साथ टूट जाता है क्योंकि मैंने परात को ग्रीस किया हुआ है। और जैसे ये पीस कटते हैं तो आप देखिएगा, उनकी शक्ल देखिएगा। जो बच्चे टॉफ़ियाँ लेके बाज़ार से खाते हैं वो तो पता नहीं किस किस चीज़ की बनी होती है, लेकिन ये साफ़ सुथरा घर का बना हुआ, किसी भी फालतू फंड चीज़ से पाक साफ़ और बहुत ही नीट। इससे ना सिर्फ खांसी रुक जाती है बल्कि बच्चे जो बार बार घर से बाहर जाते हैं वो भी इसमें मसरूफ़ हो जाते हैं। ये देखें, ये इतनी क्रिस्पी, इतनी प्यारी, इतनी मीठी सी इसकी सी अशरफियाँ सी बन गई हैं और ये बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं और बड़े भी इसको शौक़ से खा लेते हैं। जिनको खांसी जो है पुरानी खांसी है, सर्दियों में अक्सर बच्चों को खांसी लग जाती है जो जल्दी ख़त्म ही नहीं होती, बार बार माएँ सिरपें पिलाती हैं, गला ख़राब मज़ीद हो जाता है। लेकिन ये जो है टोटका ये मैंने ख़ुद भी आजमाया हुआ है अपने बच्चों पर। मैं ख़ुद भी अक्सर ये खा लेती हूँ, मुझे अच्छी लगती है और उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और मेरी वीडियोस को लाइक और एक दूसरे के साथ शेयर करें। उम्मीद है फिर हमारी मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ, किसी नई रेसिपी के साथ या किसी नए ब्लॉग के साथ। अच्छा, खुदा हाफिज़।